वर्षारे बेहाल उत्तर ओडिशा चारिआडे केवल पानी आउ पानी जल प्रलय करुछि जलका। गत 1.5 मास मध्यरे ओडिशारे षष्ठ लघुचाप सृष्टि होईछि। एकाकार होईछि नदी नाल रास्ता घाट बुड़ी जाइछि उत्तर ओडिशा। एकाधिक ब्लॉक जलबंदी। भद्रक और जाजपुर जिल्लावासी जंत्रणा बढ़ाई बैतरणी नदीर बन्या। उपर मुंडरे लगाण वर्षा जोगु जलका नदीर जलस्तर एबे भी विपद संकेत उपरे प्रभावित हेउछि। फलरे विभिन्न अंचल बन्या आशंका जारी रही। बस्ता मथानी मुख्य रास्ता उपरे 1 ରୁ 2 फुट उच्चरे पानी प्रभावित हेउथबा देखिबाकू मिलिछि। 20 ରୁ अधिक गाँ पानी घेରରେ रही। अनेक स्थान को जोगाजोग विच्छिन्न होईछि। भय एवं आशंका भितर अछंती हजार हजार लोके। लघुचाप जनित लगाण वर्षारे नीलगिरीर तलिया अंचलर स्थिति बेहाल होईछि। नदीर जलस्तर वृद्धि पाइबारु नदी अवबाहिकारे थिबा गाँ गुड़िक जलावर्ण होईछि। बारंबार लघुचाप सृष्टि एवं एगुड़िकर अति धीर गति जोगु ओडिशारे दीर्घ समय धरी वर्षा जारी रही। कम समय मध्यरे अधिक परिमाणर वर्षा बन्या परिस्थिति को आहुरी संगीन कर देइछि। समुद्रर लुण पानी चाष जमी को प्रवेश करिबारु अधिकांश चाषींकर नष्ट होई जाइछि फसल। धान सह विभिन्न फसल नष्ट होई चाषींको मुंडरे पड़िछि आर्थिक बोझ। धार करज केमिति सुझिबे ताकू नेई चिंतारे पड़िछंती चाषी। बन्या पानी भितरे असुस्थ लोकों पाई आहुरी बढ़ी समस्या। जरूरी चिकित्सा आवश्यक थिबा रोगी को बोट जोगे गाँव उद्धार करा जाय डाक्तरखाना को निया जाउछि। अन्यपटे बन्या क्षयक्षति समीक्षा परे मुख्यमंत्री 1000 कोटीर पैकेज घोषणा करिसेंती। समस्त क्षतिग्रस्त तथा चाषी मत्स्य और प्राणी संपद क्षतिर भरणा करने सहायता मिलिबो। गोधन डंगा जाल गृहपालित प्राणी संपद क्षति सरकार सहायता देबे, जहां बन्या प्रभावित लोकों को आश्वस्ति देइछि।